डाइट में सिर्फ रोटी और राइस खा ली और सोच रहे हो आपकी जबरदस्त बॉडी बन जाएगी, पर बाइक में पानी डालने से बाइक कभी नहीं चलेगी। इसीलिए आज मैं आपको 5 ऐसे फूड आइटम बताने वाला हूं जो मसल बिल्डिंग में बहुत हेल्प करेंगे। नंबर 1 पर है दही, जो आपको 10 रुपए में 11 ग्राम प्रोटीन देगा। नंबर 2 पर है अंडे, जो आपको 7 रुपए में 6 ग्राम प्रोटीन देंगे। नंबर 3 पर है पनीर, जो आपको 30 रुपए में 21 ग्राम प्रोटीन देगा। नंबर 4 पर दूध है, जो आपको 20 रुपए में 10 ग्राम प्रोटीन देगा। नंबर 5 पर हरी मूंग, जो आपको 20 रुपए में 24 ग्राम प्रोटीन देगी। धन्यवाद।